वालेकुम फ्रेंड्स, ये दिखा रहे हैं जी आपको एक बिग कच्चा खीरा और हुसन का बादशाह दांत पटोला जी। हमजा कैटल फार्म से जी खीरा दांत बिल्कुल कच्चा खीरा, तकरीबन 15 से 16 महीने उम्र है जी इसकी। और ये देखें जी प्योर हंसाबी ब्रीड, रोडा सार और मत्थे की आप देख सकते हैं बनावट, गोट कोहान सारा कुछ। ये देखें माशाल्लाह बहुत खूबसूरत दांत है जी। ये देखें वाह जी वाह, ये जी गाइयाँ सोनियाँ बंद हो गई हैं माशाल्लाह। देखें माशाल्लाह अच्छा भी ब्रीड है। ये जी पटोला आया जी पर, वाह जी वाह, क्या ज़बरदस्त दांत है जी माशाल्लाह, ज़बरदस्त प्योर जी नस्ल माशाल्लाह जी माशाल्लाह माशाल्लाह। हमजा कैटल फार्म जी, पिंड सुल्तानी, डमेर मंडी के करीब। माशाल्लाह ये गया जी दांत। ठीक है जबरदस्त।